हेलो गाइस, सुबह का 10 बज रहा है तो हम देखते हैं जा रहे हैं 3 नंबर पर। देख रहे हैं कि वहाँ पर काम हो रहा है। पहुँच चुके हैं और अंदर जा रहे हैं। देखिए एक व्यक्ति जो मोबाइल देख रहे हैं और उनका चेहरा दिखा देते हैं। देखिए डमरू है और एक व्यक्ति जो रोजा है और काम कर रहे हैं। मैं भी रोजा में लगने के लिए जा रहे हैं काम करने के लिए और जा रहे हैं अंदर। देखिए कितना सामान रखा हुआ है, ये सभी को चेक करना है। और नसीम देखिए तार लगा रहे हैं। करते हैं अंदर कितना बर्तन रखा हुआ है और ये देख सकते हैं मिक्सर है जो कि इसी से चेक करेंगे सारा साउंड। और इसमें मैक वोक है और बक्सवा में सब तरवा वरवा है, सब चेक करना है। प्रोग्राम है नहाने धोने कपड़ा खींचने का है, से रमज़ान है भाई, नमाज भी तो पढ़ना है और किताब तो पढ़ना है, तिलावत भी करना है। सबके लिए जय हिंद जय भारत। मिलते रहें अगले ब्लॉग में।